बीइंग अ ब्रदर एक नसीहत देना चाहता हूँ, मेरी बात पे अमल करोगे? हाँ जरूर अमल करेंगे बरकत। हाँ, मेरा मशवरा ये है, बीइंग अ ब्रदर, मैं कहना चाहता हूँ अगर तुम जिंदगी में किसी बेवकूफ इंसान को नहीं देखना चाहते हो ना, तो अपने घर का शीशा तोड़ दो। यार ये ज्यादती है बरकत भाई, मैंने उसको बड़ी मुश्किल से बुलाया है। नहीं बताओ, ये जो एकदम साउंड इफेक्ट आया इसके दिमाग में, शीशा टूटते हुए, जब भी देखो यूं कर रहा है। यार पिल्ले मैं माजरत चाहता हूँ, ये आपका प्रोफाइल इंटरव्यू था, आपके पर्सनल सवाल पूछने। नहीं ऐसा नहीं है, देखो इलेक्शन भी आ रहे हैं ना। हाँ। सब इलेक्शन में ये भी इलेक्शन में खड़ा हुआ था। अच्छा। हाँ, सब अपने अपने इंतखाबी निशान पे आए। जिसका घोड़ा था वो घोड़े पे आया, जिसका साइकिल था वो साइकिल पे आया। ये फेल हो गया। हाँ। इसका इंतखाबी निशान चाकू था। हाँ यार तो तू आ जा, किसी और को पकड़ा देता चाकू। तो तुम्हारे दो टुकड़े हो जाते।